हेलो नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल ऑल इंडिया जॉब में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करने वाला हूँ रेलवे एएलपी परीक्षा के बारे में। दोस्तों यहाँ पर जैसा कि मैंने सुबह की वीडियो में बताया था, सीबीटी 2 का जो स्कोर कार्ड दोस्तों यहाँ पर जारी किया गया है उसमें दोस्तों बहुत ही बड़ी गड़बड़ी पाई गई है। दोस्तों नॉर्मलाइजेशन के नाम पर दोस्तों यहाँ पर आरआरबी ने स्टूडेंट्स के साथ में दोस्तों धोखाधड़ी की है, सीधा स्पष्ट में धोखाधड़ी की है। अब दोस्तों मैं आपको बता दूं कि जो अभी थोड़ी देर पहले ही दोस्तों आरआरबी ने यहाँ पर लिंक था, जो अपना लिंक था दोस्तों ये हटा दिया गया है। और दोस्तों अब आपको फिर से जो आपका स्कोर कार्ड है वो चेक करना पड़ेगा। मतलब कि दोस्तों आरआरबी ने कहा है कि 24 तारीख को जो है हम दोबारा अपना लिंक एक्टिवेट करेंगे। इसमें दोस्तों हमारा जो हमने गड़बड़ी की है दोस्तों उसके सुधार करके फिर हम अपना जो है स्कोर कार्ड दोबारा से जारी करेंगे। तो दोस्तों अब है जो आपका स्कोर कार्ड चेंज होने वाला है, तो आपको दोस्तों स्कोर कार्ड में बदलाव होगा। जैसा कि मैंने सुबह की वीडियो में आपको पहले ही बता चुका था कि दोस्तों अगर आप ट्वीट करेंगे, आप जितने भी ज्यादा ट्वीट करेंगे, मैंने आपको बताया था कि रेलवे की जितनी भी ऑफिशियल वेबसाइट है वहां पर मेल कीजिए, पीयूष गोयल जी को ट्वीट कीजिए। और दोस्तों अगर आप ऐसा करेंगे तो आपका स्कोर कार्ड है जो कि 100% चेंज होगा। और दोस्तों आखिरकार वही हुआ, स्टूडेंट ने यही किया था। इतने सारे ट्वीट पहुंचे कि जब उन्होंने चेक किया तो दोस्तों उनको पता चला कि हाँ हमारे सामने गड़बड़ी हुई है। मैं आपको दोस्तों यहाँ पर प्रूफ दिखाने वाला हूँ, आप खुद प्रूफ देख सकते हैं। अब दोस्तों सबसे पहले मैं यहाँ पर बात करूंगा कि आरआरबी ने गलतियां क्या की है, दोस्तों नॉर्मलाइजेशन में गलतियां क्या की है। उससे पहले मैंने आपको बताया था कि जो प्रो मार्क है दोस्तों, प्रोरेटेड मार्क है दोस्तों, उनमें यहाँ पर गड़बड़ियां की हैं, उनको भी मैं आपको बताऊंगा। साथ ही में दोस्तों जो नॉर्मलाइजेशन में गलतियां हुई हैं वो भी गलतियां मैं आपको यहाँ पर बताने वाला हूं। और साथ ही में दोस्तों जो यहाँ पर मतलब स्टूडेंट के 20 नंबर के आसपास, 14 15 20 नंबर के आसपास यहाँ पर जो है कम हुए हैं, और कई स्टूडेंट के दोस्तों यहाँ पर अच्छे खासी नंबर बढ़े भी हैं। तो वो सारी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ, वीडियो के लास्ट तक जरूर बने रहिएगा। और दोस्तों आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले। साथ ही में दोस्तों आने वाली घंटी के बटन को भी जरूर दबाएं ताकि हमारी आने वाली सभी लेटेस्ट वीडियोज की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। क्योंकि दोस्तों रेलवे से संबंधित एक एक पल पल की अपडेट आपको यहाँ पर मिलती रहती है, और दोस्तों आपका साथ दिया जाता है यहाँ पर, जितना हो सकता है उतना साथ आपका यहाँ पर दिया जा सकता है। और साथ ही में दोस्तों मैं आपको बता दूं कि आपको पल पल की अपडेट देने के साथ में दोस्तों आपको सुझाव भी दिया जाता है कि आपको क्या करना है अगर आपके साथ में कुछ धोखाधड़ी हो रही है। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। तो जैसा कि दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर आरआरबी रांची बोर्ड का एक कैंडिडेट का मैं यहाँ पर जो है स्कोर कार्ड खोल चुका हूँ। दोस्तों यहाँ पर स्कोर कार्ड खोलने पर आप चेक कर सकते हैं, इन्होंने पार्ट बी का मैं ये बता रहा हूँ कि यहाँ पर जो इनका टोटल अटेम्प्ट क्वेश्चन था दोस्तों ये 53 क्वेश्चन था, और टोटल करेक्ट इन्होंने किए थे 19 क्वेश्चन करेक्ट किए थे, रॉन्ग क्वेश्चन इन्होंने 34 किए थे। मतलब कि दोस्तों इनका सिलेक्शन तो वैसे भी नहीं होगा, लेकिन दोस्तों यहाँ पर मैं एक एग्जाम्पल के तौर पर आपको बता रहा हूँ। इन्होंने दोस्तों आरआरबी ने यहाँ पर 2 क्वेश्चन को इग्नोर किया था, तो टोटल जो क्वेश्चन नंबर थे इनके वैलिड क्वेश्चन 73 क्वेश्चन थे। अब दोस्तों यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं रो मार्क में इनके बन रहे हैं 7.66 नंबर। प्रोरेटेड दोस्तों प्रोरेटेड आउट ऑफ 100 में आप इनके देखेंगे 7.74 नंबर इनका बन रहा है, और 7.98 नंबर, मतलब कि दोस्तों यहाँ पर इनके 0.20 नंबर के आसपास इनके यहाँ पर बढ़ चुके हैं। अब दोस्तों मैं आपको बताऊं कि यहाँ पर 73 नंबर में से 7.66 नंबर इनके यहाँ पर बन रहे हैं प्रोरेटेड वो रॉ मार्क। अब दोस्तों अगर आप आउट ऑफ 100 प्रोरेटेड मार्क देखेंगे तो 7.74, मतलब कि दोस्तों 0.20 नंबर इनके यहाँ पर जो है प्रोरेटेड मार्क पड़े। अब मैं और प्रूफ आपको दिखा देता हूँ कि दोस्तों यहाँ पर आप चेक करेंगे वैलिड क्वेश्चन इनके हैं टोटल 74, और एक क्वेश्चन इनका इग्नोर क्वेश्चन था 32 इनके रो मार्क थे बन रहे थे। और दोस्तों प्रोरेटेड मार्क आउट ऑफ 100 में से भी 32.33 और 74 में से भी 2.33 क्वेश्चन ही मतलब नंबर ही इनके बन रहे हैं। मतलब कि दोस्तों ये नॉर्मलाइजेशन बिल्कुल भी नहीं हुआ। आउट ऑफ 100 में से दोस्तों 100% इनके क्वेश्चन हैं, इनका जो नंबर है वो ज्यादा होने चाहिए थे। एक और एग्जांपल आप देख सकते हैं दोस्तों, इनके जो टोटल वैलिड क्वेश्चन है 75 है, 40.33 इनके जो है रो मार्क बन रहे हैं, और 40.33 ही आउट ऑफ 100 नंबर बन रहे हैं। अब दोस्तों यहाँ पर आप नॉर्मलाइजेशन देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पर माइनस हो गया दोस्तों, आप चेक कर सकते हैं माइनस हुआ है इस जगह पर, नॉर्मलाइजेशन में और भी कम नंबर हो गए। अब मैं आपको और बताता हूँ दोस्तों, यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं 73 नंबर इनके टोटल वैलिड क्वेश्चन है, 28.66 नंबर इनके बन रहे हैं, और प्रो रेटेड मार्क में इनके सिर्फ और सिर्फ 29.25 नंबर बन रहे हैं। मतलब कि दोस्तों पूरा एक नंबर भी इनके यहाँ पर प्रो रेटेड मार्क में नहीं बढ़ा, चाहे आप 75 क्वेश्चन से लगाओ या फिर आप चाहे आप 73 क्वेश्चन से लगाओ या फिर आप 100 क्वेश्चन से लगाओ, आपका जो भविष्य रहने वाला है वो यही रहने वाला है। अब आपका भविष्य जो कंप्यूटर दिखाएगा कि आप 100 में से कितने क्वेश्चन कर सकते हो और 73 में से कितने क्वेश्चन राइट कर सकते हो।
अब आगे की बात मैं बता देता हूँ दोस्तों, जहाँ पर मैं आपको बताने वाला हूँ कि यहाँ पर आप चेक करेंगे दोस्तों 75 में से वही 25.33 एंड प्रोरेटेड में 26 और नॉर्मलाइजेशन में भी सेम टू सेम प्रोरेटेड मार्क हो या फिर नॉर्मलाइजेशन मार्क आपके बराबर ही रहने वाले हैं। अब मैं आपको बता देता हूँ दोस्तों यहाँ पर जो आपका ये प्रोरेटेड मार्क आपका किस तरीके से दिया गया है। तो यहाँ पर आप चेक करेंगे दोस्तों, ये आपका जो पॉजिटिव मार्क, अगर दोस्तों आपने टोटली 60 क्वेश्चन अटेम्प्ट किए हैं, करेक्ट आपके 54 है, गलत आपके 6 क्वेश्चन है, तो आपके जो पॉजिटिव क्वेश्चन है वो 54 क्वेश्चन है एंड 2 नंबर आपका नेगेटिव में निकल जाता है, तो आपके 52 नंबर हैं जो कि टोटल नंबर बनते हैं। अब आपको दोस्तों यहाँ पर किस तरीके से करना है, आपका 2 नंबर यहाँ पर जो है आरआरबी ने गलत मान लिया है, तो 98 क्वेश्चन दोस्तों, 98 क्वेश्चन आपके टोटल क्वेश्चन है, इनको 100 से गुना कर देना है। 100 से जैसे ही आप गुना करोगे तो आपका जो स्कोर बन के आएगा 53.06, ये आपका जो है प्रोरेटेड मार्क हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर। तो आप भी अपना प्रोरेटेड मार्क चेक कर सकते हैं कि आपके कितने नंबर बनने चाहिए। अब मैं आपको बता देता हूँ दोस्तों यहाँ पर कि आप यहाँ पर सबसे बड़ी गलतियाँ क्या किया है। से अब ये नॉर्मलाइजेशन है दोस्तों पार्ट ए का नॉर्मलाइजेशन। तो यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं टोटल वैलिड क्वेश्चन इनके हैं 75 क्वेश्चन, टोटल वैलिड क्वेश्चन 75 हैं, लेकिन रो मार्क अगर आप देखेंगे आउट ऑफ वैलिड क्वेश्चन तो 54, आउट ऑफ वैलिड क्वेश्चन में रो मार्क इनके बन रहे हैं 54 नंबर, अच्छा खासा स्कोर किया है। प्रोरेटेड मार्क भी इनके आउट ऑफ 100 में से 54 ही बन रहे हैं, आउट ऑफ 100 में से भी 54 ही बन रहे हैं, क्योंकि दोस्तों 75 इनके जो है। और अब आप यहाँ पर नॉर्मलाइजेशन स्कोर देखेंगे तो 33.14 नंबर, मतलब कि दोस्तों आप खुद अंदाजा लगा सकते हैं कि इनके कितने नंबर यहां पर कम किए गए हैं। 33.14 नंबर इनके जो है नॉर्मलाइजेशन मार्क बन रहे हैं। ये कैसा नॉर्मलाइजेशन हुआ दोस्तों, यहां पर जब आप नॉर्मलाइजेशन का ऑफिशियल नोटिफिकेशन देखोगे तो वहां पर भी आप +-2 कर सकते हैं दोस्तों, इससे ज्यादा नॉर्मलाइजेशन में आपके जो है नंबर कम नहीं होने वाले, मतलब कि दोस्तों सॉरी -2 कर सकते हैं, इससे ज्यादा आपके नंबर कम नहीं होंगे। लेकिन दोस्तों यहां पर 33 नंबर, मतलब कि दोस्तों आप अंदाजा लगा सकते हैं कि लगभग 11 से 12 नंबर के बीच में जो है आपका स्कोर है वो कम किया गया है, मतलब कि दोस्तों 20 नंबर के आसपास आपका यहाँ पर जो है स्कोर कम किया गया है। अब आप दूसरा स्कोर कार्ड देखोगे दोस्तों 75 इनके टोटल वैलिड क्वेश्चन है और 31.33 इनके जो है रो मार्क बन रहे हैं, 31.33 इनके आउट ऑफ 100 में से बन रहे हैं। और आप देखेंगे दोस्तों नॉर्मलाइजेशन मार्क, यहाँ पर फिर से आप नॉर्मलाइजेशन मार्क देखिए 14.28 नंबर, 14.28 नंबर, मात्र 14.28 नंबर यहाँ पर इनके जो है प्रोरेटेड मार्क बन रहे हैं, वो नॉर्मलाइजेशन मार्क बन रहे हैं। तो यहां पर भी आप चेक कर सकते हैं दोस्तों 14 से 15 नंबर के बीच में इनका जो है स्कोर कम हो गया। अब मैं आपको एक यहाँ पर बता देता हूँ कि नंबर बड़े हैं वो किस तरीके से बड़े हैं। अब यहाँ पर टोटल दोस्तों इनके अटेम्प्ट देख सकते हैं आप, 70 नंबर इन्होंने टोटल अटेम्प्ट किए थे। टोटल करेक्ट क्वेश्चन जो इनके हैं 34 नंबर, 34 क्वेश्चन इन्होंने टोटल करेक्ट किए हैं, रॉन्ग क्वेश्चन इनके 36 हैं। अब आप दोस्तों इस जगह पर प्रूफ देखिएगा 34 और 36, 34 इन्होंने करेक्ट किए जबकि गलत इन्होंने ज्यादा किए हैं, एक क्वेश्चन इनका इग्नोर किया है, मतलब कि टोटल वैलिड क्वेश्चन है 99। अब दोस्तों आप यहाँ पर देखेंगे रो मार्क इनके बन रहे हैं 22 नंबर, रो मार्क इनके 22 नंबर बन रहे हैं, आउट ऑफ 100 में से इनके 22.22 प्रोरेटेड मार्क बन रहे हैं। लेकिन दोस्तों जब नॉर्मलाइजेशन इनका हुआ तो दोस्तों 34 नंबर हुए, 34 नंबर, मतलब कि दोस्तों लगभग 12 नंबर इन्हों के बढ़े, जबकि इन्होंने गलत क्वेश्चन किए थे ज्यादा, कम राइट क्वेश्चन किए थे कम, लेकिन फिर भी इनके जो है +2 नंबर यहाँ पर बढ़े हैं। और जो स्टूडेंट यहाँ पर कम गलत क्वेश्चन कर रहे हैं और अच्छे क्वेश्चन मतलब कि राइट क्वेश्चन ज्यादा कर रहे हैं, उनके नॉर्मलाइजेशन में नंबर कम हो रहे हैं, लेकिन गलत वालों के नॉर्मलाइजेशन में क्वेश्चन नंबर जो है जो ज्यादा हो रहे हैं। तो आप देख सकते हैं दोस्तों, आपको मैं बस यही कहूंगा कि आपको जितना ज्यादा आप ट्विटर पे ट्वीट कर सकते हैं या फिर इनको ईमेल कर सकते हैं दोस्तों, उतना ज्यादा कीजिए ताकि आपका जो है नॉर्मलाइजेशन एकदम से ठीक तरीके से हो और आपको आगे जाके ऐसी कोई भी प्रॉब्लम ना हो, अच्छे से आपका जो है रेलवे एग्जाम है, रेलवे भर्ती पूरी हो जाए। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो में मैं यही बताने वाला था, मिलते हैं अगली वीडियो में। धन्यवाद दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा और दोस्तों साथ ही में शेयर करना बिल्कुल ना भूले दोस्तों के साथ में, ताकि दोस्तों को भी इस बात का पता चल सके। और दोस्तों आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए, साथ ही में दोस्तों आने वाले घंटी के बटन को भी जरूर दबाएं ताकि हमारी आने वाली सभी लेटेस्ट वीडियोज की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो चलिए दोस्तों बने रहिएगा हमारे चैनल के साथ में। आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। धन्यवाद, बाय, टेक केयर।